तो दोस्तों ये है मेरा गोट फार्म जो मैंने अपनी छत के ऊपर बनाया हुआ है। आप देख सकते हैं एक छोटा सा गोट फार्म मैंने बनाया हुआ है। वैसे तो गोट फार्म जो है मेरी एग्रीकल्चरल लैंड्स पर भी है, ज़मीनों पर भी है, खेतों पर भी है। वहाँ पर भी मैंने गोट्स रखी हुई हैं और घर पर भी गोट्स रखी हुई हैं जिन्हें मैं खुद देखभाल करता हूँ। और जो है मेरा हारी है जो मेरा खेतों पर जो रखे हुए हैं वो भी जो है इसकी देखभाल करते हैं। तो ये एक छोटा सा जो है मैंने अपने आप को बिज़ी रखने के लिए और अपना शौक़ पूरा करने के लिए जो है मैंने घर पर भी एक गोट फार्म बनाया हुआ है। आप देख सकते हैं इसमें जो है डिटेल वीडियो जो है मैं बाद में बनाऊंगा। मैंने कौन कौन सी नस्ल रखी हुई हैं और कौन कौन सी जो है बकरियों की मैंने नस्ल रखी हुई है। और आप जो है अगर कारोबार शुरू करना चाहते हैं बकरियों का, गोट फार्म का अपने घर पर, तो वो आप खुद भी शुरू कर सकते हैं। इतनी बड़ी कोई मसले वाली बात नहीं है। गोट फार्मिंग में जो है अच्छी इनकम है, अच्छी आमदनी है। आप भी जो है अपने घर पर गोट फार्म अपनी छत पे बनाकर जो है अपना कारोबार खोल सकते हैं और यहाँ से आमदनी कमा सकते हैं। इतनी बड़ी कोई टेंशन वाली बात नहीं है। ये कारोबार जो है मैंने गोट फार्म जो है 2 साल हो गए हैं अपने घर की छत पर रूफ टॉप पर जो है मैंने ये गोट फार्म बना रखा है। आप देख सकते हैं इसमें जो है मैंने 2-3 नस्ल की बकरियां रखी हुई हैं जिससे मुझे आमदनी होती है और मैंने गोट फार्म का कारोबार शुरू किया हुआ है। तो वो शौकीन हजरात जो अपने घर की छत पर गोट फार्म बनाना चाहते हैं मैं उनको टिप्स दूंगा। तो बिल्कुल आसान सी इजी उसके ज़रिए जो है अपने छत पर जो है वो गोट फार्म बना सकते हैं बिल्कुल कम खर्चे में, जिसमें जो है उनका जो ख़र्चा बहुत कम होने वाला है। और कुछ हजरात जो होते हैं गोट फार्म जो है शुरू करना चाहते हैं जिन्हें कोई तजुर्बा नहीं होता और वो खोल लेते हैं गोट फार्म और फिर उनको लॉस ही लॉस होता है। तो मैं उनके लिए भी एक डिटेल वीडियो बनाऊंगा कि वो जो है किस तरह से मुनाफा कमा सकते हैं, आमदनी कमा सकते हैं, अर्निंग कर सकते हैं गोट फार्मिंग से। तो गोट फार्मिंग के हवाले से भी मैं अच्छी वीडियो लेके आने वाला हूँ। तो जो शौकीन हजरात जो हैं रूफ़ टॉप पर बनाना चाहते हैं वो भी मुझे कमेंट कर दें, तो मैं उनको भी टिप्स बताऊंगा कि आप अपनी छत पर किस तरह से गोट फार्म अपना जो है बना सकते हैं रूफ़ टॉप पर। इतना कोई बड़ा मसला नहीं है। शुरू में जब मैंने भी बनाया था तो मुझे भी परेशानी हो रही थी। मैंने एक बकरी से शुरू किया था, करते फिर मेरे पास अल्लाह का शुक्र है अल्हम्दुलिल्लाह आज मेरे पास बहुत सारी बकरियां हैं। कुछ मैंने सेल आउट भी करी हैं, इससे जो है मुनाफा भी मैंने कमाया है। तो ये मेरा साइड बिज़नेस भी है। तो आप लोग भी जो है अपना ये कारोबार खोलकर गोट फार्मिंग का साइड बिज़नेस बना सकते हैं और यहाँ से आमदनी कमा सकते हैं। तो कोई बड़े मसले वाली बात नहीं है। तो आने वाले वक्त में मैं जो है आपके लिए रूफ़ टॉप पर कैसे जो है आप बना सकते हैं अपना शेड वगैरह उसके हवाले से भी रिव्यू लेकर आऊँगा। गोट फार्मिंग के जो है बीमारियां हैं उनकी वैक्सीनेशन है और इस हवाले से जो है उनकी भी मैं डिटेल्ड वीडियोस जो है आपके साथ शेयर करूँगा इंशाअल्लाह ताला। अल्लाह के फजलो करम से ज़िंदगी रही तो अल्हम्दुलिल्लाह मेरा जो है कारोबार ये बहुत अच्छे से चल रहा है और मैंने इसको प्रॉपर्ली मेंटेन भी किया हुआ है। तो इसमें कोई बड़ी परेशानी वाली बात नहीं है। तो अब चलते हैं, अब कुछ अफ्तारी का टाइम होने वाला है। टाइम हो गया है 6:50, रोज़ा भी खुलने वाला है। तो अब जो है चलने की तैयारी करते हैं। ये मुझे बुलाने के लिए आया था मेरा बेटा। तो आपको जो है मैं बाद में डिटेल रिव्यू दूंगा शेड के बारे में और हर चीज़ के बारे में। उम्मीद करता हूँ आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो मेरे चैनल को लाइक कर दें, शेयर कर दें और सब्सक्राइब कर दें। बेल आइकन के बटन को दबा दें ताकि जो मेरी आने वाली वीडियो से है जो आप अपडेट रह सकें। जी तो दोस्तों अल्लाह हाफिज़, पाकिस्तान, अल्लाह हाफिज़।